गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम पढ़ेंगे द लर्निंग ट्री। इसमें हम लोग कहाँ तक पढ़ चुके थे? हम लोग पढ़ चुके थे माय ABC। इसमें तो हम बता चुके हैं आप लोग को अल्फ़ाबेट्स के बारे में कि कौन सा अल्फ़ाबेट्स क्या है, जैसे कि वॉवेल और कॉन्सोनेंट इसमें पढ़े थे हम लोग। और आते हैं अब हम लोग, और इसमें कुछ होमवर्क भी दिए थे हम आप लोग को, यहाँ पे कर लिए होंगे। अब आते हैं हम लोग दूसरे चैप्टर में। यहाँ क्या है? साउंड्स ऑफ वॉवेल। साउंड्स ऑफ वॉवेल में पहला है ए। तो आज हम लोग ए के बारे में जानेंगे कि जो भी हमारे वॉवेल्स हैं उसमें सबसे पहला आता है ए। ए के बारे में बताते हैं। A E I O U वॉवेल्स हैं हमारे। कितने हैं हमारे वॉवेल्स? हैं 5। A E I O U। और कॉन्सोनेंट कितने हैं? 21। अब हम लोग पढ़ेंगे ए के बारे में। तो देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, WALL। क्या हो गया? वाल। वाल मीन्स दीवार। उसके बाद पढ़ेंगे VAN, वैन। वैन मीन्स गाड़ी। फिर आते हैं इसमें BALL, बॉल। बॉल मीन्स गेंद। CAKE, केक। केक मीन्स केक। इसी तरह यहाँ पढ़ेंगे, क्या है यहाँ? MAN, मैन। मैन मीन्स आदमी। उसके बाद देखिए यहाँ BAT, बैट। बैट मीन्स बल्ला। BAG, बैग। बैग मीन्स थैला। ये देखिए क्या है? हैट। HAT, हैट। हैट मीन्स टोपी। तो ये हमारे क्या है? वॉवेल्स ए से बने हुए सारे वर्ड हैं। तो हम लोग साउंड्स ऑफ वॉवेल का यूज़ करते हैं बोलने में, जैसे कि यहाँ पे वाल में है, वैन में है। इसी तरह हम लोग ये पढ़ चुके हैं। और नीचे देखिए यहाँ क्या है, रीड अलाउड में पढ़ेंगे। AD से जो स्टार्ट होता है वो सारे वर्ड हम लोग यहाँ देखिए कैसे है। तो पहला ये लाइन हम लोग पढ़ते हैं, HAD, हैड। PAD, पैड। SAD, सैड। DAD, डैड। LAD, लैड। तो ये क्या हो गया? हम लोग सारे AD वाले वर्ड पढ़े हैं। उसके बाद यहाँ देखिए स्टार्टिंग में क्या है? ALL। तो यहाँ जितने भी वर्ड हैं इसमें सब में ALL लगा हुआ है, तो ये पढ़ना है। FALL, फॉल। MALL, मॉल। उसके बाद यहाँ क्या है? HALL, हॉल। TALL, टॉल। WALL, वॉल। तो ये सारे वर्ड क्या हैं? ALL। यहाँ 2 बार L है, देखिए। इसको डबल L नहीं पढ़ेंगे, LL करके पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या है? AIL। ये वर्ड जहाँ भी लगा हुआ है उस वर्ड को पढ़ते हैं, जैसे कि FAIL, फेल। उसके बाद RAIL, रेल। MAIL, मेल। SAIL, सेल। NAIL, नेल। इसी तरह यहाँ क्या है? AY यूज है यहाँ पे, तो SAY, से। WAY, वे। DAY, डे। LAY, ले। GAY, गे। ये क्या है? सारे ए वॉवेल्स वाले वर्ड हैं। इसी तरह यहाँ पढ़ेंगे AT। यहाँ पे पहला क्या है? कैट। CAT, कैट। RAT, रैट। MAT, मैट। HAT, हैट। PAT, पैट। इसके बाद AN लगा हुआ है सारे वर्ड में, इसको पढ़ेंगे हम लोग। VAN, वैन। PAN, पेन। पेन। उसके बाद RAN, रैन। FAN, फैन। MAN, मैन। तो ये क्या है? साउंड्स ऑफ वॉवेल के सारे वर्ड हैं जिनको कि हम लोग यूज़ करेंगे आगे। उसके बाद यहाँ पे क्या आता है? रीड द सेंटेंस।
अब क्या है, ए वॉवेल जो है हमारा, उससे जो सेंटेंस बना है उसको पढ़ना है। तो यहाँ पे साउंड्स ऑफ वॉवेल में देखिए पहला क्या है, ए कैट, यहाँ पे एक बिल्ली है, तो इसी तरह साउंड्स ऑफ वॉवेल में ए कैट, ए मैट, द कैट इज फैट, द फैट कैट सैट ऑन ए मैट। तो देखिए यहाँ